नमस्कार, आप देख रहे हैं न्यूज़ 11 डिजिटल। मैं हूँ प्रियम शर्मा। आइए रुक करते हैं बदलते मौसम का असर अब लोगों की सेहत पर। बदलते मौसम का असर अब लोगों की सेहत पर साफ दिखने लगा है। दिन में तेज गर्मी और सुबह शाम ठंडक के कारण सर्दी, खांसी और बुखार के मरीज तेजी से बढ़ रहे हैं। डॉक्टर संतोष कुमार यादव के मुताबिक मौसम में लगातार उतार चढ़ाव से इम्यूनिटी कमजोर होती है, इसलिए ठंडा गर्म चीजों से बचें और ज्यादा से ज्यादा पानी पिएं। आने वाले दिनों में तापमान और बढ़ सकता है। और नियमित अंतराल पर पानी पीते रहें, शरीर में पानी की कमी न होने दें।